नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष गद्वारे आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ मेरे और एक नए वीडियो में और मेरे गेमिंग चैनल ईगो हार्ट गेमिंग पर। तो आपको तो पता है हमारे 1 2 3 4 5 लेवल ख़त्म हो चुके हैं। अभी 6 लेवल की बारी है। 6 लेवल के भी 2 ट्रक हो चुके हैं। 1 2 हो चुके हैं। अभी तीसरे की बारी है। तीसरे के बाद चौथा, फिर पाँचवा, फिर नेक्स्ट लेवल। तो बिना बकवास के बढ़ते तीसरे ट्रक से।
अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ज़रूर। धन्यवाद चैनल को भी।